हमने इस वीलॉग के पहले हिस्से में डॉक्टर अफजाल कादरी के बंगाल और पंजाब की तकसीम के हवाले से कायद अज़म को भेजे गए मकतूब के अलावा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के मुतलब तकसीम बंगाल पंजाब और कायद अज़म की जानब से तकसीम की मुखालफत के बयान का जायज़ा लिया था आज हम लॉर्ड माउंट बैटन और कायद अजम के दरमियान होने वाली मुलाक़ातों की तफसीलत के अलावा तकसीम के हवाले से जो मज़ीद मनसूबे पेश किए गए उनका जायज़ा लेंगे कैबिनेट मिशन प्लान की नाकामी के बाद इंडिया में हालात तेज़ी के साथ ख़राबी की तरफ बढ़ रहे थे ऐसे में बरतानवी हुकूमत ने 20 फरवरी 1947 को लॉर्ड माउंटबेटन को हिंदुस्तान का वॉयस बनाने का फ़ैसला किया और वो बाईस मार्च उन्नीस को इस अजम के साथ भारत पहुंचा कि तीस जून 1948 तक हिंदुस्तान को तकसीम किए बग़ैर इकतदार मुंतकिल कर दिया जाएगा उसे हिंदुस्तान पहुंचने पर दिल्ली बम्बई और रावलपिंडी में बड़े पैमाने पर फसादात देखने को मिले उसने नतीजा अखज किया कि उसको उन्नीस सौ सैंतालीस का साल ख़त्म होने से पहले पहले अकतदार की का अमल मुकम्मल कर लेना चाहिए इस फैसले के पस मंज़र में एक तरफ़ तो हिंदुस्तान के कशीदा सियासी हालात थे और दूसरी तरफ उसकी अपनी ख्वाहिश के वो जल्द अज जल्द अपनी रॉयल नेवी की ज़िम्मेदारियों की तरफ लौट जाए उसका ख़याल था अकतदार की मंतकी के अमल में तेज़ी लाकर वो एक तरफ सियासी रहनुमाओं को किसी समझौते पर मजबूर कर सकता है जबकि दूसरी तरफ फसादात पे काबू पा सकता है मगर बाद उसका ये अमल शदीद तनकीद का निशाना बना और बड़े पैमाने पर होने वाले फसादात का सबब भी उसने तेज़ी के साथ हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें शुरू कि वो जाती तौर पर कांग्रेस के रहनुमा जवाहर लाल नेहरू के ती पसंदाना नज़रियात से मुतासर थाम के बारे में उसके एहसास मुख्तलफ थे माउंट बैटन क़्याम पाकिस्तान की ख्वाहिश को सरासर जुनून समझता था और इब्त में कायद अज़म को जहनी मरीज़ ख्याल करता था लेकिन उसे उनकी ताकत का इदराक था जैसा कि उसने इजहार किया अगर ये कहा जा सकता है कि उन्नीस में किसी भी शख्स ने हिंदुस्तान के मुस्तबिल को अपनी हथेली में थाम लिया था तो वो शख्स मोहम्मद अली जिना था 5 अप्रैल से 10 अप्रैल उन्नीस तक उसने कायद अजम से छः मुलाकातें कें और पंजाब और बंगाल की पेचीदा सूरत हाल का हवाला देते हुए उन्हें मुतहदा हिंदुस्तान पर राज़ी करने की कोशिश की कायद अजम का हदफ एक अलहदा और आज़ाद मुस्लिम रियासत का क़याम था तकसीम के कई सालों के बाद माउंट बेटन ने एक इंटरव्यू में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि बहुत से लोगों का ख्याल था कि मसाइल के हल की कुंजी गांधी के पास है कुछ का ख्याल था कि नेहरू के पास हकीकत यह है कि मसले का हल जिनाह और पटेल के हाथ में था जिना को उनके मौक़ से हटाना तकरीबन नामुमकिन था माउंट बैटन ने यहाँ तक कहा कि अगर मिस्टर जिना तकसीम से दो साल क़बल फौत हो जाते तो हम हिंदुस्तान को मतहद रखने में कामयाब हो जाते माउंट बैटन ने तकसीम के कई सालों के बाद अपने एक इंटरव्यू में कहा कि वो सिर्फ मुजाकर सकते थे मगर वो यानी मिस्टर जिना मिसाल के तौर पर पूरा पंजाब और पूरा बंगाल हासिल करना चाहते थे और मैंने उन्हें बताया कि ये इस तरह नहीं हो सकता माउंट बैटन ने मज़ीद कहा कि मैंने जिना से कहा कि मैं नहीं चाहता कि इंडिया तकसीम हो और मैंने इसकी वजूहत पेश की तो उन्होंने कहा ठीक है लेकिन मुझे ख़दशा है कि यह हमारे लिए नागजीर है हम उन पर अतमाद नहीं कर सकते आप देखें कि उन्होंने 1938 से उन्नीस तक हमारे साथ क्या किया जब आप चले जाएंगे, तो हम मुस्तकिल तौर पर मनतखब हिंदू अक्सरियत के रहमो करम पर होंगे और हमारे लिए कोई जाए पनाह नहीं होगी हम पर जुल्म किया जाएगा और ये बहुत खौफनाक होगा माउंट बैटन कहता है कि मैंने उनसे कहा कि मुझे इस बात का पूरा यकीन है कि नेहरू को लोग पसंद करते हैं और उन जैसे उनके मज़ीद साथी भी थे और उनका मुसलमानों पर जुल्म करने का कोई इरादा नहीं था जिस पर मिस्टर जिनाह ने कहा कि आप जो कहते हैं वो ठीक है लेकिन नेहरू फिर भी सबसे अहम शख्सियत थे जब उन्होंने हकीकत में 1938 और उन्नीस सौ उनतालीस में हम पर जुल्म किया था और वो उसे रोकने में नाकाम रहे थे चिना ने मज़ीद कहा कि आपको हमें काबिल अमल पाकिस्तान लाजमी तौर पर देना चाहिए आप मुझे पूरे पंजाब के साथ साथ सिंध और सूबे सरहद बंगाल और आसाम भी दें और मैं उनको मुतहद करने के लिए एक राहदारी भी चाहूँगा मैंने कहा कि मिस्टर जिना आप कहते हैं कि आपको अकलीत पर अक्सरती आबादी की हुकूमत मंजूर नहीं है तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल जिस पर माउंट बैटन ने कहा ठीक है मैं ये जानता हूँ कि पंजाब और बंगाल में वसीय अरीज इलाक़े हैं जहाँ मुखालफ़ कौम अक्सरीत में है और ये भी है कि वह तकरीबन मशरक़ मग़रब में तकसीम हैं लिहाजा मुझे ख़दशा है कि अगर आप पाकिस्तान चाहते हैं तो मुझे पंजाब और बंगाल दोनों की तकसीम का बंदोबस्त करना होगा आप पंजाब और बंगाल के हिंदुओं को पाकिस्तान में नहीं ले जा सकते हैं मिस्टर हिना ने जवाब दिया कि जनाब आली क्या आप नहीं समझते कि पंजाब एक कौम है बंगाल एक कौम है एक आदमी पंजाबी है या बंगाली कबल इसके कि वो हिंदू है या मुसलमान अगर आप हमें वो सूबे देते हैं तो आप किसी सूरत उनको तकसीम नहीं कर सकते ऐसा हुआ तो उनकी अफादियत ख़त्म हो जाएगी और खनरेजी और मसाइल का एक लामतना ही सिलसिला शुरू हो जाएगा मिस्टर जिना, मैं पूरी तरह मुतफ़ हूँ आ हा क्या वाकई हाँ बिल्कुल एक आदमी मुसलमान या हिंदू होने से पहले न सिर्फ एक पंजाबी या बंगाली है बल्कि वो सबसे पहले हिंदुस्तानी है आप जो कुछ कह रहे हैं वो कामिल और अटल हकीकत है जो मैं सुनना चाह रहा था आपने हिंदुस्तान को मतहद रखने के हक में दलाइल पेश किए हैं ओह आप नहीं समझते अगर आप ऐसा करते हैं तो और इस तरह बातों का सिलसिला दोबारा वहीं से शुरू हो जाता देखें मिस्टर जिना ये हकीक़त है कि आप तकसीम चाहते हैं जी हाँ बिल्कुल ठीक है अगर आप तकसीम चाहते हैं तो आपको पंजाब और बंगाल लाज़मंद तकसीम करना पड़ेगा आप जानते हैं कि ना सिर्फ ये कि यह कई घंटों तक जारी रहा बल्कि इस पर मतद हुए जिना सीधे अपने ही मौक़ के जाल में फंस गए थे उन्होंने आख़िर का शिकस्ता लहजे में कहा तो आप मुझे कीड़े से कुतरा हुआ पाकिस्तान देने पर इसरार करते हैं मैंने कहा आप इसे कीड़े से कुतरा हुआ पाकिस्तान कहते हैं मैं तो ये नहीं चाहता कि आप इसे कबूल करें जिसे आप कीड़े से कुतरा हुआ समझते हैं आप इसे बिल्कुल भी ना लें मैं वाक़ता चाहूँगा कि आप हिंदुस्तान को मतहद छोड़ दें माउंट बैटन अपने इंटरव्यू में मज़ीद कहता है ताहम वो अपनी नहीं पे अड़े रहे वो अपने वक्त के डीगाल थे और उनसे तीन या चार नशिस्तों के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो पहाड़ की मानन गैर मुतजल थे और किसी भी तलख या मनतकी दलील से बेनियाज थे वो उनकी दहानियों को भी सुनने पर आमादा नहीं थे जो मैं उन्हें कराना चाह रहा था मैंने उनसे कहा मिस्टर जनाह अगर आप सिर्फ मुझ पर अतमाद कर लें काश आप काबीना मिशन प्लान जैसी तंजीम को कबूल कर लें तो आपको अंदाज़ा होगा कि आप कितनी अज़ीम खुद ख़ुदमुख्तारी हासिल कर सकते हैं पंजाब और बंगाल ख़ुद हुक्मरानी कर सकते हैं और ये रियासत हाय मतदा अमरीका से भी ज़्यादा ख़ुद मुख्तार होंगे ये तक़रीबन ख़ुद मुख्तारी होगी फिर ये कि आप अकलियतों को अपने शिकंजे में जकड़ कर रख सकते हैं जैसा आप चाहें और आप मरकस को मुदाखलत करने से रोक सकेंगे क्या ये आपको खुशकुन नहीं लगता नहीं मैं हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं बनना चाहता मैं हिंदू राज के मातहित रहकर सब कुछ जल्द ही खो दूँगा माउंट बैटन को जल्द ही इस बात का एहसास हो चुका था कि वजारती मिशन का मंसूबा नाफिस करने के लिए हिंदुस्तान में मफादात का टकराव मौजूद है अगरचे वो इसे हिंदुस्तान के मसाइल का हल समझता था और उसने इस सिलसिले में शिमला में मनक़द की जाने वाली टी पार्टी में इतफाक़ रेल की कोशिशें कि ताहम इस बात का इदराक हो जाने के बाद के तकसीम नागज़ीर है अपनी हिंदुस्तान आमद के कुछ ही दिनों के बाद उसने मुतबाद मनसूबों पर काम शुरू कर दिया माउंट बैटन ने एक प्लान बनाया जिसे डिक्की बर्ड मनसूबा या बलकान प्लान का नाम दिया गया माउंट बैटन ने अपने चीफ ऑफ स्टाफ लॉर्ड इसमे को इस प्लान की मंजूरी के लिए दो मई को लंदन भेज दिया जिसे बरतानवी काबीना ने मंजूर कर लिया उसमें कहा गया था कि बरतानवी हिंदुस्तान के 11 सूबों में से हर एक को और राजों महाराजों की रियासतों में से हर एक को हिंदुस्तान या पाकिस्तान में शामिल होने या आज़ाद रहने का इख्तियार दिया जाएगा और बंगाल और पंजाब को सूबों की तकसीम के लिए हक़ रायद ही दिया जाएगा ताहम नेहरू ने उस प्लान की मुखालफत की क्योंकि उसे लगा कि इस तरह हिंदुस्तान के हालात बलकान की तरह हो जाएंगे और बहुत सी आज़ाद रियासतें वजूद में आ जाएंगी कांग्रेस की मुखालफत के बाद लॉर्ड माउंट बैटन ने उस वक्त के सक्रेटरी बरए महिकमा खारजा वी पी मैन से मशवरा लिया जिसने मशवरा दिया कि इकतदार दो आज़ाद बरतानवी ममालिक हिंदुस्तान और पाकिस्तान को मुंतकिल किया जाए वी पी मैनन ने माउंट बैटन को कायल किया कि नेहरू और सरदार पटेल को ये यकीन दहानी करवाई जाए कि बरतानिया रजवाड़ों या प्रिंसले स्टेट्स के आज़ाद होने की मुखालफत करेगा और उसके बजाय उन्हें दो नए ममालिक में से किसी एक में शामिल होने पर राजी करेगा दरअसल वी पी मैनन को यकीन था कि इस तरह नवे फ़ीसद रियासतें भारत के साथ इलाक़ करने पर मजबूर होंगी चीफ ऑफ स्टाफ लॉर्ड इस्मे की मावनत से माउंट ने चंद घंटों में नया प्लान नेहरू को पेश किया जिसे नेहरू ने बखुशी कबूल किया। कियाद अज़म से अभी इस प्लान की मंजूरी लेना बाकी था माउंट ने अपने इंटरव्यू में कहा मुझे याद है जब जिनाह को अपना पाकिस्तान मिला था जब बरतानवी हुकूमत तीन जून का मंसूबा पेश करने की तैयारी कर रही थी तब जबकि सिख और कांग्रेस इस पर राजी हो चुके थे जिन्ह जो चाहते थे उन्हें मिल रहा था उस वक्त भी उन्होंने कहा नहीं दरअसल उन्होंने कहा कि मुझे इसे मुस्लिम लीग कौंसिल में पेश करना पड़ेगा मैंने कहा कि मैं आपको आधी रात तक का वक्त दे सकता हूँ या सुबह आठ बजे तक उन्होंने कहा मैं उन्हें एक हफ़्ते से पहले यहाँ जमा नहीं कर सकता हूँ मैंने कहा मिस्टर जिना, अगर आपको लगता है कि मैं एक हफ़्ते तक इस पेशकश को संभाल सकता हूँ तो आप पागल हैं आप जानते हैं कि यह मामला उबलते हुए नुक्ते की तरफ जा चुका है ये मुआवज़ा है कि कांग्रेस पहली बार तकसीम की कुर्बानी देने को तैयार हो चुकी है लेकिन वो ज़ाहिरन ऐसा करने को राज़ी नहीं हैं आपको अपनी मुस्लिम लीग से आज रात या कल सुबह तक इसे मंजूर कराना होगा और ये बहुत बेहतर होगा मामला अगर तबाही की तरफ चले गए तो हम ये सब दोबारा नहीं कर सकेंगे आप कांग्रेस को फिर कभी राज़ी नहीं कर सकेंगे और हम मज़ीद आगे की तरफ बढ़े मगर मिस्टर जिना ने कहा नहीं नहीं, मुझे यह काम मनत और कानूनी तरीक़े से करना चाहिए जैसा कि उसूल मौजूद है मैं मुस्लिम लीग नहीं हूँ मैंने कहा मिस्टर जिना बराए मेहरबानी अब मुझे ये बावर नहीं कराइएगा कि आप कोशिश करेंगे दुनिया को कायल करने की बरए करम इस बचकाना कोशिश से एतराज़ करें जैसे मैं नहीं जानता कि मुस्लिम लीग में कौन कौन क्या क्या है और उन्होंने फिर कहा मुझे लाजमी तौर तो पर यह काम कानूनी तरीक़े से करना है मैंने कहा मैं आपको वाजह करना चाहता हूँ कि मैं आपको इस हल से फ़रार की इजाज़त नहीं दे सकता जिसके लिए आपने इतनी मेहनत की है हाँ को नाम में बदलना बिल्कुल अहम है कांग्रेस ने आमादगी ज़ाहिर की है सिखों ने हाँ की है कल मीटिंग में मैं ये कहूँगा कि मुझे कांग्रेस पार्टी की तरफ से कुछ तहफात के साथ यकीन दहानी मौसू हुई है जो मुझे यकीन है कि मैं दूर कर सकता हूँ और उन्होंने मेरी पेशकश कबूल कर ली है सिखों ने भी कबूल कर ली है मैंने मिस्टर इना के साथ कल रात बहुत तवील और दोस्ताना गुफ्तु की हमने हर नुक्ते पर बात की और मिस्टर जिना को लगता है कि ये एक बिल्कुल काबिल कबूल हल है तब मैं उस वक्त आपकी तरफ़ रुजू करूँगा और आप आपदे पर अपना सर हिला देंगे और अगर आपने इख्लाफ में अपना सर हिलाया तो आप हमेशा के लिए सब कुछ खो देंगे मुझे मालूम नहीं था कि आया वो अगली सुबह अपना सर आमादगी में हिलाने वाले हैं या नहीं तहम आखिरकार मिस्टर जिना ने मुझे अपनी ज़ाती यकीन दहानी कराई कि वो इस मंसूबे से इतफ़ाक़ करते हैं और ये कह कर वो चले गए पंजाब और बंगाल की तकसीम के मौजू पर यह हमारा दूसरा वी लॉक था ये सिलसिला अभी जारी है हम कोशिश करेंगे कि तीसरे हिस्से में इन तमाम मामलों को समेट सकें बहुत शुक्रिया